हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं पोको M2 के मोबाइल पे कैमरा साउंड इनेबल करने का तरीका। तो बने रहिए मेरे इस वीडियो के एंड तक। मैं दिखाता हूँ कैमरा को इनेबल किस तरह किया जाता है। तो इस चीज़ को इनेबल करने के लिए सबसे पहले मुझे सेटिंग में जाना पड़ेगा। सेटिंग में जाने के बाद कैमरा में जाना पड़ेगा। कैमरा में जाने के बाद यहाँ जो कैमरा साउंड लिखा हुआ है उस चीज़ उसका जो आइकन है उसको ऑन कर देंगे तो ये मेरा इनेबल हो जाएगा। इस चीज़ से मैं जो भी फ़ोटो क्लिक करूँगा तो उस चीज़ से मुझे फ़ोटो का साउंड नज़र आएगा। चलिए मैं फ़ोटो क्लिक करके देखते हैं कि क्या ये मेरा साउंड नज़र आ रहा है। जिस तरह कि आपको सुनाई मिल रहा है कि यहाँ पर कैमरा में साउंड का सुनाई मिला। तो उम्मीद है दोस्तों मेरे वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। तो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और भी इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।